हेयर स्टाइल तो अच्छा है, लेकिन बैठने का तरीका थोड़ा कैजुअल है। सॉरी सर। आपने लिखा है कि आप फार्मिंग करते हैं। किस चीज की फार्मिंग करते हैं? ऑरा फार्मिंग सर। ऑरा फार्मिंग डिफाइन कीजिए। ऑरा खेती अर्थात जब व्यक्ति अपने तेज प्रभाव और आकर्षण को जानबूझकर पोषित करे। ओके। आपने लिखा है कि आपने मास्टर्स की हुई है राइज में। राइज नहीं सर, रिज। रिज क्या होता है ये डिफाइन कीजिए। रिज अर्थात मोहिनी शक्ति, जिससे व्यक्ति कन्या को फांसता है। रिज ऑरा फार्मिंग। अरे भाई आप कहाँ रहते हैं? डेलुलू में सर। डेल्यूड। आप डेल्यूजन की बात कर रहे हैं ना? आपको आ गया समझ? जी जी ब्रो। हैं जी? जी जी। अरे क्या जी? अरे सर, जंजी से बात ही नहीं करने आती आप जैसे